अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ ज़रलिश बाय वरीशा के चिकन कारी एम्ब्रॉयडर्ड सूट। इसके फ्रंट में इनर लगाकर सिलाई किया गया है। डिज़ाइनिंग करके ये बहुत खूबसूरत जोड़ा बनाया है। कमेंट में बताएं आपको कैसा लगा। बाकी लाइक करें, फॉलो करें एंड हमारी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखें और दोस्तों को शेयर भी करें। अल्लाह हाफिज़।